स्पार्क 24/7 चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपने पीसी में हेडफोन कनेक्ट कर रहे हो और हेडफोन कनेक्ट करने के बाद भी साउंड हेडफोन में नहीं आ रहा है, पीसी के बूफर में ही चल रहा है, तो इसकी प्रॉब्लम मैं आपको बताऊंगा कैसे सॉल्व की जाती है। इसके लिए आपको पहले हेडफोन डिवाइस को पीसी में कनेक्ट करना होगा। मैं कनेक्ट कर देता हूँ। ये देखो, ये सिंबल हेडफोन का है और ये सिंबल जो साइड में है ये माइक का सिंबल है। अब मैं हेडफोन को कनेक्ट कर देता हूँ। रैंडमली कोई भी सॉन्ग प्ले करता हूँ। मान लो मैं ये सॉन्ग प्ले कर रहा हूँ, ये देखो इसका साउंड इसमें बूफर में आ रहा है। ये जो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बूफर में साउंड आ रहा है, लेकिन मैंने हेडफोन कनेक्ट किया है उसके बाद भी हेडफोन में साउंड नहीं आ रहा है। मैं आप इसको हेडफोन को भी माइक के पास ले जाकर दिखा देता हूँ। ये देखो हेडफोन में कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा मैं आपको बता दूँ। इसके लिए आपको पहले यहाँ पे जाना होगा। इस पे यहाँ पे एरो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक करना होगा। उस पर क्लिक करके ये जो साउंड का दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद ये मेनू बार खुलेगा। ये मेनू बार खुलने के बाद आपको ये करना होगा, यहाँ पे जो हेडफोन का ऑप्शन है यहाँ पे जाना होगा, इसको सिलेक्ट करना होगा और सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना होगा। ये करने के बाद आपको ओके पर क्लिक करना होगा, सेव कर देना होगा। उसके बाद आप जब भी सॉन्ग प्ले करेंगे वो आपके हेडफोन में प्ले होगा। मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। ये देखो हमारे बूफर में सॉन्ग प्ले नहीं हो रहा है, इसका मतलब हेडफोन में प्ले हो रहा है। मैं इसका साउंड अप करके आपको हेडफोन में सुना देता हूँ। ये देखो मैं आपको माइक के पास ले जाके दिखा देता हूँ। आशा करता हूँ आपको सुनाई दे रहा होगा, क्योंकि ये हेडफोन में प्ले होने लगा है। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। और इसके बाद मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि आप हेडफोन को जब भी हेडफोन को डिस्कनेक्ट करोगे, हेडफोन को डिस्कनेक्ट करने के बाद आप सॉन्ग दोबारा प्ले करोगे तो आपको इसमें ऑडियो सुनाई नहीं देगा। ये कोई विंडो में ये प्रॉब्लम आती है, तो ये सॉन्ग प्ले नहीं हो रहा है। इसको वापस सेट करने के लिए आपको वहीं पे जाना होगा। यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद इस स्पीकर पे जो स्पीकर का सिंबल दे रहा है उस पर डबल क्लिक करना होगा। डबल क्लिक करते ही ये खुल जाएगा और इस पर आपको यहाँ पे सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना होगा। सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक कर दोगे। अब आप सॉन्ग दोबारा प्ले करोगे तो आप बूफर में सुनाई देगा। ये देखो बूफर में सुनाई दे रहा है। थैंक यू दोस्तों।